एक समय की बात है, एक बड़े और शांत तालाब में दो मछलियां रहती थी। एक का नाम था चंचल, समझदार, सतर्क और हर हाल में सोच समझकर चलने वाली। दूसरी थी मस्ती, नाम के जैसी, हंसमुख, मजेदार लेकिन थोड़ी लापरवाह। चंचल और मस्ती बहुत अच्छी दोस्त थी। दोनों दिन भर पानी में इधर उधर तैरती, छोटे छोटे झुंडों के साथ खेलती और शाम को तालाब के किनारे बैठकर लंबी बातें करती। लेकिन दोनों की सोच एकदम अलग थी। चंचल कहती, देख मस्ती, हमें हमेशा सतर्क रहना चाहिए। इंसानों के जाल कभी भी गिर सकते हैं। मस्ती हर बार हंसकर कहती, तू तो हर वक्त डरती रहती है। ये इंसान विंसान कुछ नहीं कर सकते, तू बस एंजॉय कर। चंचल कुछ नहीं कहती, सिर्फ मुस्कुरा देती। एक सुबह की बात है, तालाब में कुछ हलचल सी हुई। पानी का बहाव एकदम धीमा हो गया था और किनारे के पास कुछ चमकता हुआ दिखाई दे रहा था। चंचल तुरंत समझ गई, यह कोई सामान्य चीज नहीं थी। वह धीरे धीरे तैरती हुई पास गई और देखा कि इंसानों का एक बड़ा जाल तालाब में गिराया गया है। उस जाल के किनारे कुछ चारा भी रखा गया था ताकि मछलियां आकर्षित हो जाएं। चंचल घबरा गई। वह तुरंत पीछे मुड़ी और सारे दोस्तों को बुलाया। मछलियों का एक छोटा झुंड इकट्ठा हो गया। चंचल ने कहा, सब यहाँ एक जाल गिराया गया है, कोई भी उधर मत जाना, वो फंस जाओगे। सभी मछलियां डर गई और सहम कर दूर हो गई। लेकिन तभी मस्ती आई। उसने सबको डरा हुआ देखा और कहा, अबे ये सब तो रोज होता है, हर बार तुम लोग डर जाते हो। देखो ना, उस चारे की खुशबू कितनी मस्त है। चंचल बोली, मस्ती मत जाओ, वो बहुत खतरनाक है। मस्ती ने आंख मारी और कहा, चलो कुछ मजे कर लेते और वो हंसती हुई जाल की तरफ बढ़ गई। सब अगली सुबह तालाब में एक अजीब सी खामोशी थी। सूरज की पहली किरणें पानी पर पड़ी, लेकिन कहीं से भी मस्ती की आवाज नहीं आ रही थी। चंचल को कुछ अजीब सा लगा। वो इधर उधर ढूंढने लगी। तभी उसे किनारे के पास जाल के अंदर हलचल दिखी। वो पास गई और देखा, मस्ती उसी जाल में फंसी हुई थी। वो कभी इधर छटपटाती, कभी उधर। उसकी आंखों में अब मस्ती नहीं थी, सिर्फ डर था। चंचल की आंखें भर आईं। वो भागी और दूसरे दोस्तों को बुलाया। मछलियां चंचल के कहने पर मिलकर आईं और सबने मिलकर उस जाल के धागों को काटना शुरू किया। थोड़ी देर की कोशिश के बाद मस्ती बाहर निकल आई। मस्ती बिल्कुल बदल गई। अब वो पहले जैसी लापरवाह नहीं थी। वो चंचल के पास आई और बोली, मुझे माफ कर दो, मुझे लगा था तुम डरपोक हो, लेकिन असली हिम्मत तो तुम्हारे पास थी।